जब हम रोड पे चलते हैं तो कई गाड़ियां हमारे बाजू से निकलती हैं। उनकी आवाज हम स्पष्ट रूप से सुन सकते हैं। तो फिर अंतरिक्ष में घूमते हुए कई तारे और ग्रहों की आवाज हम क्यों नहीं सुन पाते? बड़े बड़े तारे लाखों परमाणु बम के बराबर होते हैं जो कि हमेशा भड़कते रहते हैं। हम वो आवाजें क्यों नहीं सुन पाते? फिजिक्स के तहत जब एक चीज हिलती है तो उससे आवाज निकलती है। तो क्या तारों के मामले में ये थियरी गलत है? बिल्कुल नहीं। तारों से भी आवाज निकलती है, लेकिन हम सुन नहीं सकते। सारी सृष्टि का मूल एक परमाणु विस्फोट है। फिजिक्स इसी को बिग बैंग मानता है। बिग बैंग से भी एक ध्वनि निकली थी और वो थी ओंकार। सृष्टि का विस्तार एक निरंतर प्रक्रिया है। इसका मतलब यह है कि ओंकार की ध्वनि इस सृष्टि के अंत होने तक सुनाई जाएगी। जब भारतीय कहते हैं कि सृष्टि से ओंकार की ध्वनि निकली थी तो कुछ लोग मानते नहीं। लेकिन अगर यही बात एक मशहूर विदेशी साइंटिस्ट के मुंह से निकली तो शायद सभी मान जाते हैं। और उस साइंटिस्ट का नाम है निकोला टेस्ला। जो फिजिक्स को अच्छी तरह जानते हैं वो इस नाम से काफी वाकिफ हैं। टेस्ला ने अल्टरनेटिव बिजली का आविष्करण किया था। इन्हीं की वजह से आज हमारे घरों में स्विच दबाने से लाइट चलती है। निकोला टेस्ला ने ओंकार के बारे में क्या कहा, ये जानने से पहले हम टेस्ला के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। निकोला टेस्ला एक मशहूर अमेरिकी साइंटिस्ट हैं। 1856 जुलाई 10 को उनका जन्म हुआ था। वे महान मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल इंजीनियर थे। उन्होंने 1500 से भी ज़्यादा आविष्करण किए थे। एसी मोटर्स, ट्यूबलाइट्स, स्टीम टरबाइन्स, मैग्नेटिक फील्ड, वायरलेस एनर्जी ट्रांसफ़र, रिमोट कंट्रोलिंग, रोबोटिक्स, न्यूक्लियर फिजिक्स, कंप्यूटर साइंस आदि क्षेत्रों में उन्होंने जो भी प्रयोग किए थे उनके बारे में आज भी हम क्लासरूम्स में पढ़ रहे हैं। शुरू शुरू में टेस्ला ने थॉमस अल्वा एडिसन के साथ काम किया। दोनों ही बुद्धिजीवी थे। शायद इसीलिए दोनों एक साथ ज्यादा समय टिक नहीं पाए। दोनों ने अलग अलग प्रयोग करना शुरू किया। इसी समय एडिसन ने डायरेक्ट बिजली की खोज की तो टेस्ला ने अल्टरनेटिव बिजली की इजाद की। एसी करंट के आविष्करण से दुनिया का रुख ही बदल गया। इससे टेस्ला दुनिया भर में मशहूर हो गए। टेस्ला के कई सारे प्रयोगों में से एक आज तक राज बनकर रह गया और वो है ओंकार से जुड़ा प्रयोग। 1898 में टेस्ला कोलोराडो में रेडियो टेक्नोलॉजी पर प्रयोग कर रहे थे। इसके तहत उन्होंने कोलोराडो स्प्रिंग नामक एक जगह पर वायरलेस टावर का निर्माण करके वहां से रेडियो सिग्नल्स पर कई प्रयोग किए। क्या दूसरे ग्रहों में भी जीवन है? एलियंस सचमुच हैं तो क्या वो हमसे संपर्क करने की कोशिश करते हैं? इन सवालों के जवाब खोजते खोजते टेस्ला ने अंतरिक्ष से आते रेडियो वेव्स का विश्लेषण किया। वे धरती से रेडियो वेव्स भेजते थे, लेकिन बदले में दूसरे ग्रहों से कोई सिग्नल नहीं आता था। लेकिन एक तरह की ध्वनि लगातार सुनाई देती थी। ये एक रेडियो डिस्टरबेंस जैसे थी। शुरू में उनको लगा कि शायद वो कोई तकनीकी प्रॉब्लम थी, लेकिन बाद में पता चला कि वो आवाज़ अंतरिक्ष से आ रही थी। ये आवाज़ एक ही फ्रीक्वेंसी में एक स्वर जैसे, एक हमिंग जैसे लगातार आ रही थी। टेस्ला का मानना था कि ये धरती के घूमने की आवाज़ थी, लेकिन इस पर किसी ने यकीन नहीं किया। फिर भी टेस्ला पीछे नहीं हटे। कई दूसरे ग्रहों पर प्रयोग करते करते वे 88 साल की उम्र में गुजर गए। और टेस्ला ने जो हमिंग साउंड की खोज की, आखिर वो साउंड क्या था, ये बात राज बनकर रह गई। हमारे ऋषियों ने वेद और उपनिषदों में बताया कि ब्रह्मांड से एक ध्वनि लगातार निकलती है और वो है ओंकार। टेस्ला के द्वारा आविष्कृत की गई ध्वनि और ओंकार के बीच काफी समानताएं हैं। टेस्ला की बात को मानने वाले एक और साइंटिस्ट हैं कार्ल जर्न्स्की। इन्होंने 1935 में टेस्ला साउंड पर कई प्रयोग किए। उनका मानना था कि टेस्ला के द्वारा इजाद की गई आवाज सचमुच की थी। ये हमिंग साउंड सिर्फ धरती से नहीं बल्कि पूरे ब्रह्मांड से जुड़ा है।
जेंस्की ने कहा कि द साउंड ऑफ यूनिवर्स विश्व के मध्य से यानी कि कोर स्पेस से निकल रहा है। बिग बैंग भी ब्रह्मांड के मध्य से ही निकला था। कार्ल जेंस्की के तहत ब्रह्मांड के पैदा होते समय जो आवाज निकली थी वो टेस्ला के द्वारा खोजी गई हमिंग की ध्वनि है। ये आवाज पूरे ब्रह्मांड में फैली हुई है, वो हमारे आसपास भी है। हमिंग साउंड तारामंडल के रेडियो वेव से निकल रही है। इसी को हम कॉस्मिक साउंड कह सकते हैं। जेंस्की के खुलासे से ये बात जाहिर हो गई कि पूरा ब्रह्मांड एक तरह की आवाज से भरा हुआ है। ये आवाज सिर्फ धरती के घूमने से नहीं बल्कि पूरे ग्रहों और तारों के घूमने से निकल रही है। तो फिर वो आवाज हमें क्यों नहीं सुनाई देती? दोस्तों, आपको बचपन का फिजिक्स लेसन याद होगा। हमारे कान सिर्फ 20 से 20,000 हर्ट्ज के बीच की फ्रीक्वेंसी वाली ध्वनियाँ ही सुन पाते हैं। 20 हर्ट्ज के नीचे की फ्रीक्वेंसी वाली आवाज़ों को इंफ्रासाउंड्स कहते हैं। हम उनको सुन नहीं पाते। 20,000 हर्ट्ज से ज़्यादा फ्रीक्वेंसी वाली ध्वनियों को अल्ट्रासाउंड्स कहते हैं। इनको भी हम सुन नहीं पाते। वही रेडियो वेव्स की फ्रीक्वेंसी 3 गीगाहर्ट्ज की होती है और 300 गीगाहर्ट्ज फ्रीक्वेंसी वाली आवाज़ों को माइक्रोवेव्स कहते हैं। इससे भी ऊपर हैं इंफ्रारेड, अल्ट्रावायलेट, एक्सरे, गामा रेडिएशंस। ये वेव्स हमारे लिए प्रकृति की देन हैं। इनमें से हर वेव आज हमारे लिए फायदेमंद साबित हो रहा है। किसी भी प्रकार की ध्वनि सुनने के लिए एक माध्यम की ज़रूरत होती है, लेकिन अंतरिक्ष शून्यता से भरा है। शून्य में किसी माध्यम के न होने के कारण हम इस कॉस्मिक साउंड को सुन नहीं पाते। रेडियो वेव्स सूरज और तारों से चार्ज होते हैं, इसीलिए इनको कोई माध्यम की जरूरत नहीं पड़ती। इस कारण रेडियो वेव्स पूरे ब्रह्मांड में फैले हुए हैं। बिग बैंग विस्फोट में जब ब्रह्मांड का जन्म हुआ तभी रेडियो वेव्स भी पैदा हुए। ये वेव्स ब्रह्मांड के अंत तक रहेंगे। जो हमिंग साउंड टेस्ला ने सुना वो इन्हीं की आवाज़ थी। इसीलिए 20,000 हर्ट्ज से ज़्यादा फ्रीक्वेंसी वाली इस आवाज़ को हम सुन नहीं पा रहे हैं। अगर वो सुनाई दी तो भी हम बर्दाश्त नहीं कर सकते। उसकी ताकत इतनी बड़ी जो है, इन सारे साउंड से बड़ी है ओंकार की ध्वनि। तो फिर इसकी शक्ति कितनी ज़्यादा होगी इसका अंदाज़ा तो हम लगा ही सकते हैं। योगी और ऋषियों ने तपस्या के द्वारा अपने शरीर को वश में लेकर ओंकार की ध्वनि सुन पाए और सृष्टि के आरंभ में निकली इस आध्यात्मिक ध्वनि के बारे में हजारों साल पहले ही हमको बता दिया। इसी के आधार पर कई मंत्रों की रचना की और ये भी बताया कि ओंकार का जप करने से हम विश्व की शक्ति पा सकते हैं। अब हम ये देखते हैं कि कोलोराडो आविष्कार में टेस्ला ने जो भी कहा, इस विषय पर हमारे ऋषियों ने क्या कहा। प्रणवो हि परब्रह्म, प्रणवः परमं पदम, प्रणवं सर्ववेदाद्ययं, सर्वदेवमयं विदुः। इसका मतलब ये है कि प्रणव ही परब्रह्म है, प्रणव ही मुक्ति है, प्रणव ही सारे वेदों का मूल है, प्रणव ही सारे देवी देवताओं का स्वरूप है। यानी कि हर जगह प्रणव यानी ओंकार ही है। निकोला टेस्ला और कार्ल जेंस्की ने भी यही तो कहा था, यद्या प्रणवति प्रस्तूयते अनया ब्रह्मेति प्रणवः। इसका मतलब है ओंकार की सृष्टि ब्रह्मांड से हुई, यानी कि बिग बैंग से। हमारे ऋषियों ने इस विश्व शब्द को एक मंत्र के रूप में हर दिन के ध्यान, पूजा और व्रतों में शामिल किया। ऋग्वेद का पुरुष सूक्त सुप्रसिद्ध है। सहस्र शीर्षा पुरुषः सहस्राक्षः सहस्रपात् स भूमिं विश्वतो वृत्वा अत्यतिष्ठत् दशांगुलम। ये पुरुष सूक्त की पहली 2 पंक्तियां हैं। एक महाबिंदु से जन्मे प्रथम वृत्त या सर्कल के बारे में ये पंक्तियां बताती हैं। शीर्ष का मतलब है वर्टेक्स। सर्कल के हर बिंदु को शीर्ष या वर्टेक्स कहते हैं। इस तरह ये सर्कल बढ़कर 4 भागों में विभाजित होती है। ये भाग और भी कई भाग होते हैं। इसी को सहस्र शीर्ष कहते हैं। सहस्र का एक और अर्थ है अनंत, मतलब इन्फिनिटी। ये पूरी तरह बिग बैंग के बारे में बताता है। पुरुष सूक्त और
मॉडर्न साइंस के बिग बैंग दोनों लगभग एक ही हैं। इस तरह सृष्टि के आरंभ में रूप लिए ज्योमेट्रिक फिगर श्री चक्र के नाम से जाना जा रहा है। श्री चक्र को शेप ऑफ बिग बैंग माना जा सकता है। देखिए, हमारे पूर्वजों ने कितनी महत्वपूर्ण बातें बताई। ब्रह्मांड के विस्फोट से पहले निःशब्द था। ब्रह्मांड के विस्फोट के बाद ओंकार से सृष्टि की रचना शुरू हुई। विस्फोट से इस विश्व का हर परमाणु हिल गया। इसी कारण ग्रह और तारों का निर्माण हुआ। इसी विस्फोट के कारण उनमें चलन भी आ गया। इसी कॉस्मिक एनर्जी की वजह से ग्रह और तारे शीघ्र गति से घूम रहे हैं। हर चाल की अपनी ध्वनि होती है। इस ध्वनि की मातृका है कॉस्मिक साउंड और वो है ओंकार। ओंकार से ही शब्द का जन्म हुआ। इसी ध्वनि से अक्षर पैदा हुए। अक्षरों से शब्द, शब्दों से भाषाएं, भाषाओं से मंत्र, बीजाक्षर और वेदों का जन्म हुआ। इसीलिए उपनिषद कहते हैं ओंकार सर्व वेदानाम मूलम। इसका मतलब है ओंकार से ही सारे वेदों का जन्म हुआ। शक्ति और ओंकार हर दिन ब्रह्मांड से आते हैं। जो शक्ति हमारे आसपास हमेशा रहती है वो ओंकार है। इसीलिए इसे सर्वव्यापी कहते हैं। ओंकार ब्रह्मांड के हर परमाणु में होता है। दोस्तों, ये है ओंकार की कहानी।